हाय, दिस इज केदम फ्रॉम आईडीसी। दोस्तों, एप्पल ने एयरपॉड्स प्रो 2 के लिए एक नया फर्मवेयर अपडेट रिलीज कर दिया है जो कि है 7B19। और इस वाले अपडेट के साथ आपको अपने एयरपॉड्स प्रो 2 में नया हियरिंग एड एंड कुछ अदर मेडिकल रिलेटेड फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जिनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो आप अपने एयरपॉड्स प्रो 2 का फर्मवेयर वर्जन किस तरह से चेक कर सकते हो। तो उसके लिए आपको अपने एयरपॉड्स प्रो 2 अपने आईफोन में कनेक्ट कर लेने हैं। उसके बाद आपको जाना है अपने आईफोन के सेटिंग में, यानी यहाँ से अपना एयरपॉड्स प्रो 2 सिलेक्ट करना है, ऑल द वे बॉटम में जाना है और यहाँ पर आपको अपने एयरपॉड्स का वर्जन दिख जाएगा जो कि अभी मेरा लेटेस्ट वाला है 7B19। और अपडेट से पहले मेरे एयरपॉड्स प्रो 2 का फर्मवेयर वर्जन था 7A305। नाउ ये क्विकली चेक कर लेते हैं कि आप अपने एयरपॉड्स प्रो 2 को लेटेस्ट वर्जन 7B19 पे किस तरह से अपडेट कर सकते हैं। तो अपने एयरपॉड्स को अपडेट करने के लिए हमारे पास दो वे हैं, जहाँ पे सबसे पहला वे है आपको अपने एयरपॉड्स अपने आईफोन के साथ इस तरह से कनेक्ट कर लेने हैं। देन उसके बाद एयरपॉड्स को अपने कान में वेयर कर लेना है। उसके बाद आपको अपने आईफोन में 2 to 5 मिनट्स तक कोई भी वीडियो देखना है या फिर म्यूजिक वगैरह सुनना है। आफ्टर दैट आपको अपने एयरपॉड्स वापस से अपने केस में इस तरह से डाल देने हैं, केस को क्लोज कर देना है, अपने आईफोन को लॉक कर देना है और दोनों को इस तरह से साइड में रख देना है। एंड 5 to 10 मिनट लेटर जब आप अपना आईफोन और एयरपॉड्स इस तरह से कनेक्ट करेंगे और यहाँ पर एयरपॉड्स सिलेक्ट करके बॉटम में जाके अपना एयरपॉड्स फर्मवेयर वर्जन चेक करेंगे तो आपका एयरपॉड्स लेटेस्ट फर्मवेयर पे अपडेट हो जाएगा। अपने एयरपॉड्स को अपडेट करने के लिए हमारे पास एक दूसरा मेथड भी है, जहाँ पे आपको अपने एयरपॉड्स अपने मैक या फिर अपने आईपैड से कनेक्ट करना है और ये मेक श्योर करना है कि आपका मैक या फिर आपका आईपैड वाईफाई से कनेक्टेड हो। और एयरपॉड्स को मैक से कनेक्ट करने के बाद अपने एयरपॉड्स को मैक के साइड में इस तरह से 10 to 15 मिनट्स तक रख लेना है और जब आप वापस आके चेक करेंगे आपके एयरपॉड्स लेटेस्ट फर्मवेयर पे अपडेट हो जाएंगे। नाउ आइए क्विकली चेक कर लेते हैं कि आपको अपने एयरपॉड्स प्रो 2 में लेटेस्ट फर्मवेयर वर्जन 7B19 में कौन से फीचर्स नए देखने को मिलते हैं। तो जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया, एप्पल ने 7B19 फर्मवेयर वर्जन नए हियरिंग फीचर इंट्रोड्यूस करने के लिए रोल आउट किया है, जो एप्पल ने अर्लियर आईफोन 16 इवेंट में अनाउंस किए थे। तो इस वाले अपडेट में आपको हियरिंग एड एज वेल एज मीडिया असिस्ट का फीचर देखने को मिल जाता है। तो अपने एयरपॉड्स को अपने आईफोन में कनेक्ट करने के बाद जब आप अपने एयरपॉड्स सिलेक्ट करके एयरपॉड्स के सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको हियरिंग असिस्टेंट का नया फीचर देखने को मिल जाएगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे इंडिया में अभी तक ये अवेलेबल नहीं है। ये फीचर अभी ओनली यूएस एंड सम अदर कंट्रीज में अवेलेबल है और ऐसा इसलिए बिकॉज ये एक मेडिकल फीचर है और जब किसी भी कंपनी को कोई मेडिकल फीचर इंट्रोड्यूस करना होता है तो उनको उस कंट्री के गवर्नमेंट से परमिशन लेनी होती है। तो हियरिंग एड वाला फीचर अभी तक हमारे इंडिया में अवेलेबल नहीं है, लेकिन होपफुली एप्पल जल्दी ही हमारे इंडिया में भी हियरिंग एड का ये नया फीचर इंट्रोड्यूस करेगा। और तो हमारे इंडियन एयरपॉड्स प्रो 2 में हियरिंग एड का फीचर अभी तक अवेलेबल नहीं है, लेकिन मेरे पास एक स्क्रीनशॉट है जहाँ पे अपने एयरपॉड्स को अपने आईफोन में कनेक्ट करने के बाद आपको इस तरह से हियरिंग असिस्टेंट का फीचर देखने को मिल जाएगा। मेरे पास कुछ और स्क्रीनशॉट भी है, तो आइए चेक कर लेते हैं कि एयरपॉड्स प्रो 2 का ये नया हियरिंग एड एंड हियरिंग असिस्टेंट किस तरह से वर्क करता है। तो हियरिंग असिस्टेंट के बाद जब आप उस पर टैप करेंगे तो टेस्ट योर हियरिंग आएगा। उसके बाद आपको कुछ ऑप्शन इस तरह से सिलेक्ट कर लेने हैं। देन आप जब नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे ये नॉइज आपका चेक करेगा। उसके बाद इंस्ट्रक्शन देगा कि आपको अपने एयरपॉड्स अपने ईयर्स में वियर कर लेने हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे टैप करना है। देन ये बारी बारी से लेफ्ट एंड राइट ईयर को टेस्ट करेगा और आपको डिफरेंट वॉइसेस यहाँ पे सुनाई देगी। उसके बाद आपको जैसे वॉइस सुनाई देता है आपको टैप करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये अभी लेफ्ट ईयर टेस्ट हो रहा है। टेस्ट कंप्लीट होने के बाद ये आपको कुछ इस तरह से हियरिंग टेस्ट रिजल्ट प्रोवाइड करेगा और यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी कि आपको अपने एयरपॉड्स में कोई चेंजेस की ज़रूरत है, हियरिंग एड की ज़रूरत है या फिर नहीं। ऑल्सो आप अपने एयरपॉड्स के हियरिंग टेस्ट का स्टैटिस्टिक्स भी चेक कर सकते हो। तो ये है कंप्लीट हियरिंग एड एंड हियरिंग प्रोटेक्शन फीचर जो आपको 7B19 वर्जन के साथ अपने एयरपॉड्स प्रो 2 में देखने को मिल जाते हैं। हियरिंग टेस्ट लेने के बाद आप अपना रिजल्ट डॉक्टर के साथ शेयर कर सकते हो या फिर अपने एयरपॉड्स को एज अ हियरिंग एड डिवाइस यूज कर सकते हो। एंड हियरिंग एड फीचर बेसिकली आपके एयरपॉड्स में आसपास के एनवायरनमेंट का साउंड हल्का सा इंक्रीज कर देता है। सो हियरिंग लॉस होने के बाद भी आप सामने वाले पर्सन से कन्वर्जेशन इजीली सुन सकते हो। सो ये एक नाइस एंड यूजफुल फीचर है जो एप्पल ने एयरपॉड्स प्रो 2 में 7B19 अपडेट के साथ इंट्रोड्यूस किया है। नाउ बात करें अपडेट के बाद मेरे एयरपॉड्स प्रो 2 की कनेक्टिविटी की, तो एज यू कैन सी मेरे एयरपॉड्स प्रो 2 विदाउट एनी इश्यू अपने आईफोन के साथ इजीली कनेक्ट हो रहे हैं। ऑल्सो ये एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस पे भी स्विच इजीली हो जाते हैं। बात करें अपडेट के बाद मेरे एयरपॉड्स प्रो 2 के साउंड परफॉर्मेंस की, तो एडेप्टिव ट्रांसपेरेंसी एंड नॉइस कैंसिलेशन वगैरह इस अपडेट के साथ मेरे एयरपॉड्स प्रो 2 में बिल्कुल सही से वर्क कर रहा है और मुझे एडेप्टिव ट्रांसपेरेंसी एंड नॉइस कैंसिलेशन में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिला। हालांकि पिछले वाले अपडेट के साथ बहुत सारे यूजर की ये कंप्लेन थी कि उनके एयरपॉड्स का साउंड बहुत हद तक रिड्यूस हो गया है। तो लेट्स होप इस वाले अपडेट के
साथ एप्पल ने वो वाला इश्यू यहाँ पे फिक्स कर दिया होगा। एनीवेज, आपके एयरपॉड्स प्रो 2 7B19 वर्जन पे अपडेट हो चुके हैं, तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि ये वाला फर्मवेयर अपडेट आपके एयरपॉड्स के लिए किस तरह से वर्क कर रहा है। और अभी मैं अपने एयरपॉड्स प्रो 2 पे ये स्पीकर का सिलिकॉन केस यूज कर रहा हूँ। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं देन लिंक आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो का आपको हेल्पफुल लगे देन प्लीज वीडियो लाइक कीजिए एंड एयरपॉड्स फर्मवेयर के रेगुलर अपडेट्स के साथ अप टू डेट रहने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।